अब मज़ा आएगा। स्नो स्टॉर्म में करेंगे इसकी फुल टेस्टिंग ब्लैक आइस में। ओ भाई हाइलक्स ऐसे पिछले ही ये नहीं सोचा था भाई, ये तो लाचार हो गई है। भाई अभी मैं उत्तराखंड में हूँ और अभी बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुई है, थोड़ी देर रुकी है अभी। और ये हालत देखो पीछे डाले के ऊपर अपनी हालत में कैसे जम गया। भाई बेस्ट तरीका यही है, S1 में मैंने डाल रखे 4x4 ऑन है और थ्रॉटल मैं बिल्कुल भी नहीं दे रहा हूँ। और ब्लैक आइस है। अब हाइलक्स नॉर्मल, इनोवा क्रिस्टा, फॉर्च्यूनर 4x2 की तरह चल रही है। भाई एक बार बर्फ़ देख लो कितनी तगड़ी हो रही है, और स्नो स्टॉर्म में हैं हम। और अभी हम हाइलक्स का परफॉर्मेंस देखेंगे कि भाई ये रात को कैसा परफॉर्म करती है, पास हुई गाड़ी या फेल हुई। और बाकी गाड़ियाँ भी भाई इधर स्किड कर रही थी, एक्सीडेंट हो रहे थे, तो उसकी भी वीडियो आपको इसमें मिलेगी। भाई ये मेजर डिफरेंस है 4x4 4x2 में। अब देखो 4x2 डस्टर कितनी धीरे लानी पड़ रही है ब्रेक के बिना, और 4x4 होती जैसे ये अपना छोटा मज़े से खड़ा हुआ है तो उसमें इतनी प्रॉब्लम्स नहीं होती हैं। सब्सक्राइब कर दो यार अगर आपको भी ये वीडियोस पसंद है। भाई अब इधर भी ना देखो, बस वाले की कोई ऐसी गलती नहीं है, बट ये ब्लैक आइस इतनी जम गई है तो स्लाइड होगी। वो खड़ा अपना झोटा, और अब निकालेंगे इसको, टेस्ट करेंगे। आप लोग कमेंट्स में बताओ भाई क्या करना चाहिए इसे। भाई बस नहीं चल पा रही है ये, अब थोड़े आई है ना, ब्लैक आइस हो रही है, हो जाएगी थोड़ी देर में। इधर उसका चक्का घूमने जा रहा है। यहाँ पे है ना अपना तेज़ हो गई है तो ये बस अब चल नहीं पा रही है, इसके वो पिछले चक्के घूमने जा रहे हैं और ये इधर ही फंस गई है और पूरा मोड़ है। भाई बढ़िया तो लगती है स्नोफॉल, पर जब वो देखो यार, वो देखो वो इधर फिसल गई है। स्नोफॉल लगती है बढ़िया, बट ये सजा बन जाती है जब इस पे आइस बन जाती है, ब्लैक आइस। भाई अब बस थोड़ी स्नो स्टॉर्म रुकी है स्नो। और भाई कल तो इससे भी ज़्यादा स्नो गिरने की प्रेडिक्शन है, तो हाइलक्स के साथ सही फन हो सकता है। देखते हैं कल क्या होता है। देख लो ब्रो, देख लो, ये फंस गया बेचारा, अपनी गाड़ी वो खड़ी सामने, सब कुछ। हाँ देखा तो नहीं है ये, तो इसके बाद तो गंगोत्री है ना, ये तो ग्लेशियर। जहाँ पे दिक्कत आएगी वहाँ पर डालना, एक्सीलेटर कम देना। चल इधर ना सारी गाड़ियाँ फंस रही थी, तो अब हम थोड़ा हाइलक्स मैंने ऑन करी है, देखेंगे कि ये बर्फ़ में कैसा परफॉर्म करती है बिना स्नो चेन के। और ऑब्वियसली ये 4x4 है तो देखते हैं कैसे होगा। भाई दो बॉयज़ हैं पागल, सब ने अपनी गाड़ियाँ पैक कर दी हैं और हम अब निकल गए हैं स्नो टेस्टिंग के लिए। भाई अभी मैं उत्तराखंड में हूँ और अभी बहुत ज़्यादा स्नोफॉल हुई है, थोड़ी देर रुकी है अभी। और ये हालत देखो पीछे डाले के ऊपर अपनी हालत में कैसे जम गया। और अब हम इसको स्नो ड्राइव के लिए ले जाएंगे। रात को थोड़ी सी ऐसी मेरे को थोड़ी सी मस्ती सूझ रही है कि इसका कैसा परफॉर्मेंस होगा, तो वो देखते हैं। भाई अभी रात है, हाइलक्स पे से थोड़ी सी बर्फ़ हटाई है हमने, देख लो कैसी बर्फ़ है उस पर। और थोड़ी सी रात को स्नो टेस्टिंग कर रहे हैं ताकि सुबह के लिए प्रिपेयर रहें कि क्या रहेगा। भाई वो देख लो अपने ऑक्सिलरी लाइट पे कितनी बर्फ़ है। हमने बोनट से मैंने लाइट हटाई है और बर्फ़ हटाई है, और अब स्नोफॉल वापस स्टार्ट हो गई है। और हाइलक्स का थोड़ा सा परफॉर्मेंस देखते हैं स्नो में कैसा है। रात को सब मना कर रहे थे अभी हमें कि मत निकलो, बट मेरे को था कि थोड़ा सा देखते हैं गाड़ी कैसा है और चलती है।
भाई बेस्ट तरीका यही है, S1 में मैंने डाल रखे 4x4 ऑन है और थ्रॉटल मैं बिल्कुल भी नहीं दे रहा हूँ। और ब्रेक नहीं मारनी है अपने को। ये अभी हल्की हल्की ऐसा लग रहा होगा कि क्लियर्ड है, बट ब्लैक आइस जमी हुई है। तो अपने को बस इंजन ब्रेकिंग पे काम करना है। जैसे अगर मैं S2 भी डालता हूँ, अब इधर S2 मैंने डाल दिया है। अब जैसे ये वापस बेंड आएगा तो इसमें मैंने ब्रेक नहीं मारनी है। मैंने इधर S1 कर दिया है। S1 हो गया, इंजन ब्रेकिंग अपने आप हुई और हमने कोई ब्रेक अप्लाई नहीं करी और गाड़ी स्मूथली वापस अपना ट्रैक पकड़ लेंगे। अब आप देख सकते हैं मैंने 4x4 हटा दिया और ब्लैक आइस है। अब हाइलक्स नॉर्मल, इनोवा क्रिस्टा, फॉर्च्यूनर 4x2 की तरह चल रही है। पीछे से टेल स्लाइड हो रही है मेरी, बट मैं ब्रेक पे पैर नहीं लगा रहा हूँ। तो अब अपना नॉर्मली इंजन ब्रेकिंग हो रही है। अब जैसे मैंने S2 भी अगर डाला, अब S2 हो गया अपना, थोड़ा सा थ्रॉटल दिया मैंने, स्लाइड हुई गाड़ी, बट अब कर्व है, वापस S1 डाल दिया मैंने और इंजन ब्रेकिंग हुई। अब आप ये नहीं बोल सकते कि 4x4 में मैंने किया है, ये 4x2 ही चल रही है अभी, देख लो कोई साइन नहीं है। बट हमें थोड़ा तेज़ जाना है, तो अब मैं इसका 4x4 ऑन द फ्लाई कर देता हूँ। ये इधर निशान आएगा, ये अब लग गया 4x4। अब देखो मैं स्पीड पिकअप कर रहा हूँ और गियर चेंज करना है मेरे को, सॉरी सेकंड गियर कर दिया है। मैं रेस दे ही नहीं रहा हूँ, गाड़ी अपने आप ढलान पे नीचे जा रही है और बस कंट्रोल करना है। सामने कोई आ जाएगा तो इंजन ब्रेकिंग करो, बट बहुत धीरे धीरे पेडल पे ऐसे हल्का सा प्रेस किया, फिर छोड़ दो। लगातार दबा के रखोगे तो फिसल जाएगी। गाइस अब ये 4x2 मोड में देखो, 4x2 में गाड़ी अब मैं ट्रैक्शन ऑफ कर रहा हूँ, थोड़ा तेज ले जाने की कोशिश करो। 4x2 में देखो व्हील स्पिन है और कुछ भी नहीं हो रहा है। अब मेरे को कुछ नहीं करना, मैंने 4x4 डाल दिया है। आफ्टर 4x4 और थ्रॉटल तेज नहीं देना, ये अच्छा खासा बेंड है। अपनी हल्की हल्की स्लिप ना 4x4 में भी होगी, बट घबराना नहीं है। देखो स्लिप हो रही है, और अपना फिर मस्ती से चलो। थोड़ी मस्ती यहाँ ज़्यादा हो गई। तो भाई अभी हमने स्नो ड्राइव में हाइलक्स को 4x2 में भी एक रेगुलर व्हीकल की तरह चलते हुए देखा। अभी स्नो स्टॉर्म आ रहा है और हम अच्छी खासी आइस में चल रहे हैं, और मैंने इसको अभी दिखाया आपको कि कैसे 4x2 में ये स्किड करती है और 4x4 कितना कैपेबल है। अभी मैंने 4x4 में लगा रखा है। तो भाई पहाड़ों में आओ, अगर 4x2 ला रहे हो तो ब्रेकें कम मारो थोड़ी, और चेन सारी साथ लाओ चारों टायर की। और अगर 4x4 में आ रहे हो तो भी भाई थोड़ी प्रिकॉशन रखो, क्योंकि दूसरा बंदा तुम में घुस सकता है या फिर तुम भी स्लाइड हो सकते हो। ऐसा नहीं होता कि 4x4 है तो वो स्लाइड प्रोन नहीं है। सो भाई एंजॉय करो स्नो को,
अभी देखो थोड़ी थोड़ी ब्लैक आइस जमी हुई है, स्नोफॉल वापस स्टार्ट हो गई है। वापस हम अपने होटल जा रहे हैं बस आप लोगों को दिखाने के लिए। मैंने हाइलैक्स को 4x2 में किया, 4x4 में किया और मैं नीचे तक आया था। मेरे को ऊपर लोगों ने मना किया था कि नीचे मत जाना, बट एज ऑफ नाउ ये आराम से मक्खन की तरह जा रही है। भाई और वापस आके हमने पानी की करी चेयर्स। स्पाइसी। भी आ गई है। चलो चले अब भाई स्नो स्टॉर्म प्रिडिक्टेड था, वापस बर्फ़ गिरने लगी है। मैंने अपनी गाड़ी साफ़ कर ली थी, अब सुबह देखेंगे क्या कंपैरिजन में बर्फ़ इसके ऊपर गिरेगी। अभी इसको मैंने साफ़ कर दिया था और थोड़ा सा मैंने रात को अभी गाड़ी चला के देखा कैसा लगता है 4x2 में 4x4 में। एंड मेरे को जो लगा 4x4 गाड़ी हो तो बहुत ही इजी होता है अगर ड्राइवर एकदम ही निकम्मा ना हो। बाकी 4x2 में भी आदमी कर लेते हैं, 2-4 चीज़ों का ध्यान रखें। एंड ऐसे ही अगर आपको और ज़्यादा ऑफ रोड ऑफ बीट जगहों पे वीडियोस चाहिए, मेरी हाइलैक्स की चाहिए, ऑफ रोडिंग की चाहिए, मेरे वर्कआउट की चाहिए एंड थोड़ी सी ऑफ बीट जगह हो जैसे मनाली वगैरह, हर जगह जाते हैं, हर बंदे जाते हैं, तो मैं इसलिए इधर आया था। एंड मेरे को बहुत अच्छी जगह लगती है ये। एंड मेरा पहला दिन था, पहला बारी था ये कि मैंने हर्सिल को इतना वाइट देखा है। सो मैं आप लोगों को भी कहूँगा भाई हाइलैक्स हो ना हो, हर्सिल ज़रूर आओ एंड सब्सक्राइब करो चैनल को।